चेरी कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसमें कॉम्बिनेशन है फिनाइलिफ्रीन 5 mg 5 ml में, क्लोरफेनेरामाइन 2 mg 5 ml में, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन 10 mg 5 ml में होता है और इस सिरप को सन फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से गंभीर सूखी खांसी के इलाज के लिए इसका यूज किया जाता है और यह एलर्जी के लक्षण जैसे कि छींक आना, गले में खरांश, नाक बहना, बंद नाक, आँखों से पानी आना, सर्दी, सीने में जकड़न और गंभीर सूखी खांसी के इलाज के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है।